तो यह है क्लास 6 का इंग्लिश का चैप्टर और चैप्टर का नाम है द स्वीट साउंड ऑफ सक्सेस। जैसा कि इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन हो चुका है तो इसके क्वेश्चन आंसर को अब डिस्कस करने वाले हैं। तो क्वेश्चन नंबर 1 इसमें कहते हैं, वाई डिड मिसिस राजन नॉट स्कोल्डिंग ऋषि फॉर डुडलिंग इन द क्लास। यानी मिसिस राजन ने ऋषि को क्यों नहीं डांटा जब वो इस क्लास में ध्यान नहीं दे रहा था। वाट डिड सी दैट मेक हिम फील गुड, मतलब उन्होंने ऐसा क्या किया जिससे ऋषि को अच्छा लगा। तो यहाँ पे है आंसर इसका, आई बिलीव मिसिस राजन बीइंग अ टीचर नो अबाउट इंडिविजुअल डिफरेंस। यानी कि मेरा बिलीव है कि जो मिसिस राजन है उन्हें वो एक अच्छी टीचर है और उन्हें पता है कि हर इंसान के बीच में कुछ ना कुछ डिफरेंस होता है, मतलब हर इंसान का कुछ ना कोई टैलेंट होता है। सी वॉज वेल अवेयर ऑफ हाउ टू स्पोर्ट, उन्हें पता था कि कैसे उसके टैलेंट को पता लगाया जाए और उसके टैलेंट को इनक्रेज किया जाए। इसलिए उन्होंने उसे डांटे बिना उन्हें क्या दी, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दी कि एक ड्रॉ करना है उन्हें बैकड्रॉप का, क्लास मतलब जो क्लास था उसका बैकड्रॉप के लिए उन्हें ड्रॉ करना है, जिसकी वजह से इस अपॉर्चुनिटी जब उसे मिली ऋषि को तो उसे एप्रिसिएशन महसूस हुआ कि उन्हें एप्रिसिएशन किया जा रहा है और उसी वजह से उसे अच्छा लगा, मतलब उन्हें फील बहुत अच्छा फील हुआ। वाई वॉज ऋषि हार्ट थम्पिंग वेन राजन मिसिस राजन केम टू इंस्पेक्ट द सीनरी ऑफ द प्ले। यानी कि जो ऋषि था उसका दिल जो है बहुत देर जोर से थम कर रहा था, यानी धड़क रहा था। ऐसा क्यों हो रहा था जब मिसिस राजन जो है सीनरी को इंस्पेक्ट करने के लिए आ रही थी, तो ऐसा क्यों था। तो यहाँ पे आंसर है, ऋषि हार्ट वाज थम्पिंग व्हेन मिसिस राजन केम टू इंस्पेक्ट द सीनरी फॉर द प्ले बिकॉज। अब यहाँ पे बिकॉज से यहाँ से आंसर स्टार्ट होता है, बिकॉज ही वॉज वरीड, क्योंकि उसे चिंता थी। किसके लिए, किस बात के लिए चिंता थी कि मिसेस राजन को कहीं जो है उन्होंने बनाया है वो उनको पसंद ना आए, या फिर वाट इफ़ थॉट दैट इट वाज सिली, मतलब कि क्या हो अगर उन्हें वो जो है बहुत ही बेकार लगे कि ये बहुत ही बेकार बनाया है। वाट इफ़ सी कैच द साइट ऑफ ओवर ओन फेस, क्या हो अगर उन्होंने अपना ही चेहरा उसमें देखा और उन्हें वो चीज़ पसंद आई जो उन्होंने ड्रॉ किया था उसमें उनका। तो क्वेश्चन नंबर 3 है, हाउ डिड यू थिंक ऋषि फेल्ट व्हेन मिसिस राजन आस्क हिम टू बी इन चार्ज ऑफ डेकोरेशन ऑफ द स्टेज ऑफ द स्कूल डे। यानी कि आपको कैसा लगता है कि ऋषि को कैसा फील हुआ होगा जब उसे मिसिस राजन ने जो है इंचार्ज बनाया था स्टेज के डेकोरेशन का, मतलब स्टेज के डेकोरेशन के लिए इंचार्ज बनाया था स्कूल डे के लिए। तो ऐसा क्या फील हुआ था, कैसा फील हुआ होगा ऋषि को। तो यहाँ पे जो है फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा इन्होंने, राइट वर्ड फ्रॉम द टेक्स्ट दैट यू टेल, सो वो वर्ड्स को भी लिखो जिस टेक्स्ट से आपको ये पता चला। तो आंसर है यहाँ पे, ऋषि वाज एक्साइटेड। पहले इस क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट का आंसर दिया जा रहा है, ऋषि वाज एक्साइटेड एंड एलेटेड व्हेन, मतलब ऋषि जो था बहुत ही एक्साइटेड था और बहुत ही उत्तेजित था। एलेटेड मतलब उत्तेजित था कि मिसेस राजन ने जो है उसे इंचार्ज बनाया है डेकोरेशन ऑफ स्टेज, मतलब स्टेज की डेकोरेशन का इंचार्ज बनाया है स्कूल डे के लिए। क्योंकि और यहाँ पे बताते हैं इंस्टेड ऑफ स्कोल्डिंग हिम, मतलब जो है यहाँ पे बताते हैं कि मिसिस राजन ने उन्हें डांटा नहीं और उन्हें जो है एक आर्टिस्ट के रूप में उन्हें इनकरेज भी किया। ऋषि वाज नॉट इंटरेस्टेड इन स्टडी, ऋषि जो है इंटरेस्टेड नहीं था स्टडी में, पर वो बहुत ही क्रिएटिव था, वो बहुत ही एक्टिव था। तो यहाँ पे जो है इसलिए उन्होंने उसके टीचर ने उसे अपॉर्चुनिटी ऑफर की कि उन्हें जो है मतलब ड्रॉ करनी है, तो इसकी वजह से वो जो है बहुत ही अच्छा महसूस करने लगे। ही न्यू दैट ही कुड फाइनली प्रूव टू हिज पेरेंट एंड टीचर दैट ही कुड डू समथिंग। इससे वो मतलब वो जानता था कि उससे वो क्या कर प्रूव कर सकता है, अपने पेरेंट्स को टीचर को प्रूव कर सकता है कि वो भी कुछ ना कुछ कर सकता है। तो इसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन था सेकंड में कि किस लाइन से आपको पता चला। तो यहाँ पे है, ऋषि स्टेडिड एट हर, ये लाइन लिखी हुई थी उस बुक में, यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, ऋषि स्टेरिड एट हर लोस्ट फॉर अ वर्ड। यानी ऋषि जो है अपनी मैडम को देख रहा था, जब मैं उनकी मैडम ने ये बात कही थी उनसे तो वो अपनी मैडम को देख रहा था और कुछ समय के लिए कुछ वर्ड्स ही मतलब उसके मुंह जबान में कुछ वर्ड्स ही नहीं। फिर वो जो है एकदम से नाड़ हिलाता है डम्बली और कहता है यस मैम। ठीक है, इस वाला इनसे हमें पता चला कि वो जो है मतलब कि उसे कैसा लगा, कैसा फील हुआ हुआ। ठीक है, तो आता है क्वेश्चन नंबर 4, रीड द स्टोरी अगेन। यानी स्टोरी को दोबारा पढ़ो और बताओ कि जो मिसिस राजन थी वो किस तरीके की टीचर थी, उनके लिए वर्ड्स लिखो। जैसे हमने एग्जांपल दिया है काइंड, इसी तरीके से कुछ वर्ड लिखो और क्लास में शेयर करो। तो यहाँ पे हैं, पहले मिसिस राजन के बारे में बता दें कि मिसिस राजन कैसी टीचर थी। फर्स्ट क्वेश्चन का जवाब, मिसिस राजन वाज अ जनरस एंड ऑब्जर्वर टीचर। ठीक है,
यहाँ जनरस क्या होता है, दयालु तरीके की, मतलब दयालु टीचर थी और जो है ऑब्जर्वेंट टीचर थी, मतलब बच्चों को ध्यान से देखती थी, बच्चों का उन पर ध्यान रखती थी। और हु डिड नॉट गिव अप द दोज स्टूडेंट हु डो नॉट एक्सीलेंट इन एकेडमिक्स, मतलब वो उन पर ऐसा नहीं करती थी कि उन पर ध्यान ना दे, कि जो एकेडमिक्स में यानी पढ़ाई में अच्छे नहीं हैं उन पर ऐसा नहीं था कि उन पर ध्यान नहीं देनी थी, वो सब पे ध्यान देती थी। शी सो द आर्टिस्ट स्किल इन ऋषि डूडलिंग विच डिस्प्ले हर पॉजिटिव अप्रोच, उन्होंने जो है ऋषि के अंदर भी एक आर्टिस्ट देखा, मतलब एक आर्टिस्ट की स्किल देखी उन्होंने और उसे इंकरेज भी किया था। सी टर्न द मोटिवेटिव बिहेवियर इनटू एनर्जिक विलनेस बाय मेकिंग हिम रिकॉग्नाइज बाय हर ओवरनिटी। ठीक है, तो उन्होंने क्या किया था, इसी की वजह से उनके उसे मोटिवेट किया था। ठीक है, जिससे उसे अपने खूबी के बारे में पता, उसकी एबिलिटी के बारे में पता चले उसे ऋषि को। तो ये सब किया था उन्होंने, ये सब इससे पता चलता है कि वो कितनी अच्छी टीचर थी। और उसके लिए वर्ड्स भी हमने यहाँ पे डिस्क्राइब किए हैं, मार्वेलियस, स्टुपेंडियस, आ टैलेंटेड कैचर। ठीक है, तो ये वर्ड्स उनके लिए यूज़ किया है। तो यहाँ पे ये चैप्टर ख़त्म होता है। चैप्टर अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। ठीक है, और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। थैंक यू।